नमस्कार, मैं हूं शशांक वर्मा। आप देख रहे हैं पब्लिक न्यूज आज 5। उत्तर प्रदेश के जनपद संत कबीर नगर में उस समय हलचल मच गई जब खेतों में काम कर रहे किसानों मजदूरों ने आसमान से मिसाइल नुमा चीज अपनी ओर आते देखी। लोगों को अचानक आसमान में एक विमान दिखा जिसे तेज आवाज के साथ दो चीजें नीचे गिरी। किसी बड़े हमले की आशंका से खेत में काम कर रहे लोग काफी दूर जाकर खड़े हो गए। किसी ने कहा ये मिसाइल हमला है तो कोई इसे रॉकेट लॉन्चर बता रहा था। ये पूरा मामला संत कबीर नगर के झिनखाल बंजरिया का है। आसमान से विस्फोटक जैसे यंत्रों के गिरने की खबर पूरे इलाके में आग की तरह फैलने लगी। अफरा तफरी के माहौल में लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। पुलिस के पहुंचते ही मौके पर लोगों की भीड़ जुटने लगी। जब पुलिस ने लोगों को बताया कि यह कोई विस्फोटक यंत्र या मिसाइल नहीं है बल्कि लड़ाकू विमान जगुआर के फ्यूल टैंक है, तब कहीं जाकर लोगों की जान में जान आई। सूचना पर पहुंची पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों ने लोगों को वहां से हटाकर दोनों फ्यूल टैंकों को सील किया। वहां मौजूद प्रत्यक्षदर्शियों ने इसका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। कुछ देर बाद ही गोरखपुर से पहुंची इंडियन एयरफोर्स की टीम दोनों फ्यूल टैंक को अपने साथ लेकर चली गई। एयरफोर्स के अधिकारी जांच पड़ताल कर रहे हैं। घटना में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है।